بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم دل پورے بدن کا بادشاہ ہوتا بادشاہ ٹھیک ہوتا ہے تو رعایا بھی نقش قدم پہ بادشاہی کی چلتی ہے بادشاہ برا ہوتا ہے تو اس کا اثر پورے رعایا پہ پڑتا ہے اسی طرح دل ٹھیک رہتا ہے تو اس کا اثر آنکھ پر بھی پڑتا ہے دماغ پر بھی پڑتا ہے ہاتھ پیر پہ بھی پڑتا ہے پورے مزاج پہ پڑتا ہے خون پہ بھی پڑتا ہے ہڈی پہ بھی پڑتا ہے روئیں روئیں پہ پڑتا ہے دل اچھا ہوتا ہے تو سب ٹھیک ہوتے ہیں اور دل خراب ہوتا ہے سب متاثر ہوتے ہیں دل کی بڑی اہمیت انسان اشرف المخلوقات ہے سب سے بہتر ہے لیکن انسان کے پورے وجود میں سب سے قیمتی چیز جو ہے وہ قلب انسان ہے دل ہے تو اسی اہمیت کی وجہ سے اللہ تعالی دل کی طرف متوجہ رہتے ہیں کتابوں میں لکھا ہوا ہے سلوک کی کتاب ہے قلب المومن عرش الرحمن مومن کا جو دل ہے تو اللہ تعالیٰ کا تخت ہے اللہ تعالیٰ کا عرش کیوں اس واسطے کی تجلیات ذاتیہ کا نزول مومن کے دل پہ ہوتا ہے اگر مومن ٹھیک رہے اللہ تعالیٰ مومن کے دل میں رہتے ہیں اس کا مطلب یہی ہوتا ہے مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کی اصطلاح تجلیات ذاتیہ جو اترتی رہتی ہیں وہ مومن کے دل پہ رہتی ہیں تو جہاں پہ اللہ تعالیٰ کی تجلی جس دل پہ رہے گی تو اللہ تعالیٰ بار بار اس بندے کو دیکھے گا اسی لیے کہتے ہیں کہ بھائی سب سے جھگڑا کر لینا کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوگا لیکن اگر دل والوں سے جھگڑا کرو گے تو فوراً نقصان ہو جائے گا اس واسطے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دل میں رہتا ہے ان کا اگر دل ٹوٹ گیا یا اگر ان کو تکلیف ہو گئی تو تمہارا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا یہ جو لوگ دلوں پر محنت کرتے ہیں یہ بڑے قیمتی لوگ ہوتے ہیں جو بلا دل والے لوگ ہیں سارے کافر تو ان کے پاس کوئی دل ول نہیں اور اگر فاسق و فاجر کلمہ گو ہیں اور انہوں نے دلوں پر محنت نہیں کی وہ بھی دل والے لوگ نہیں ہیں دل والے لوگ اولیاء اللہ ہوتے ہیں جو اللہ کے مقربین ہوتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں اصطلاح میں
कि ये कल्ब वाले लोग हैं, असली दिल वाले लोग हैं। क्यों भाई? इन्होंने मेहनत किया है दिल पर। अल्लाह ताला की रहमत दिलवालों पे हर वक्त मुतवज्जे रहती है, नमाज की हालत में हो तब भी, गैर नमाज की हालत में हो तब भी, जाग रहे हो तब भी, सो रहे हो तब भी, अल्लाह ताला की रहमत मुतवज्जे रहती। ये बाकमाल लोग होते हैं। असल लोग तो यही होते हैं। मखलूक में नंबर एक के लोग अगर देखा जाए तो ये कल्ब वाले लोग हैं। बसाओकात ऐसा होता है कल्ब वालों के पास मकान नहीं होता है, दुकान नहीं होती है, आसाइश के असबाब नहीं होते हैं, जाहिरी कर्रफर नहीं है, लेकिन वो कल्ब वाले हैं, वो दिल वाले हैं। तो ये कल्ब वाले और दिल वाले एक नंबर पे हैं। क्यों? अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो रहती है। एक बूढ़ी औरत अपने कुटिया में रहती थी तो नवाब साहब के लोग कहते थे कि भाई ये कुटिया दे दो ताकि महल में इसको शामिल कर लिया जाए, फायदा हो जाए। तो वो मना करती थी, वो मना करती थी कि मैं बहुत दिनों से इस घर में रहती हूं, कहाँ जाऊंगी। अलमुख्तसर की एक मर्तबा वो अपनी बच्ची के यहाँ चली गई किसी काम से, 10-15 दिन 20 दिन कुछ दिन रह गई, तो इन लोगों को मौका मिल गया उस कुटिया को खत्म करके महल में शामिल कर लिया। जब वो खातून आई तो इधर घूम रही है, उधर देख रही है, हर तरफ मुतवज्जे है, कहती हमारी कुटिया किधर है, जिसमें मैं रहती थी वो कुटिया किधर है। तो लोगों ने कहा कि अल्लाह की बंदी, तू चली गई और काफी दिन तक वहां चली गई, बादशाह के लोगों को मौका मिल गया, तेरी कुटिया को खत्म करके महल में शामिल कर लिया। तो वो जो बूढ़ी औरत थी वो दिल वाली थी, अल्लाह से ताल्लुक था, दुनिया में किसी से ताल्लुक नहीं था लेकिन अल्लाह से ताल्लुक था। तो समझ गई कि बादशाह अपनी ताकत के नशे में इसने जो है हमारी जगह को खत्म कर दिया। तो ये बूढ़ी औरत आसमान की तरफ देखने लगी और देख के कहा कि मैं नहीं थी, तू तो था। 3 मर्तबा सदा लगाई, बादशाह का पूरा महल जमीन पे आ गया उसी वक्त। तो मालूम ही होगा कि बहुत से लोग ज़ाहिरी हालात इतने कवी नहीं होते हैं लेकिन अल्लाह से उनका ताल्लुक होता है, तो जिस चीज की नियत कर लेते हैं वो चीज हो जाती है। राबिया बसरिया अदविया खातून थीं, नेक थीं, अहले दिल में से थीं, रात दिन इबादत में गुजरता था, पूरी पूरी रात कयाम में लगी रहती थी, एक दिन पूरी रात जागती रही, आखिर वक्त आंख लग गई तो एक चादर पड़ी थी। एक चोर आया, चोर ने देखा कि कोई नहीं है, चादर उठा लिया तो सारे गेट बंद हो गए। अब इधर जाए तो ये गेट बंद, उधर जाए वो गेट बंद, हर तरफ गेट बंद। तो वो समझ गया कि पकड़ा जाऊंगा आज। घबराहट की हालत में चादर जब गिर गई, गेट खुल गए, तो जान बचा के भागा। किताब में लिखा हुआ कि आवाज आई कि भाई एक दोस्त सो रहा है तो दूसरा जाग तो रहा। मालूम ये हुआ कि लोग दुनिया में दोस्ती करते रहते हैं, वो दोस्त ऐसे होते हैं जब हालात खराब होते हैं तो रफू चक्कर हो जाते हैं, चले जाते हैं, और जब हालात अच्छे होते हैं तो सबकी भीड़ लग जाती है। ये दुनिया के दोस्तों का हाल यही है। एक बंदा है
उसको एक बीमारी लग गई, कोढ़ की बीमारी लग गई, पूरा शहर उनका दोस्त था, तो सारे दोस्त अलग हो गए, यहाँ तक कि बीवी भी अलग हो गई, उसके लड़के भी अलग हो गए। ये दुनिया के दोस्त तो अजब हैं, हालात जब अच्छे होते हैं तो सब जमा हो जाते हैं, हालात जब खराब होते हैं सब खत्म हो जाते हैं। लेकिन अल्लाह की दोस्ती ऐसी है कि गम में भी साथ में रहता है, हम में भी साथ में रहता है, खुशी की हालत में भी साथ में रहता है, बीमारी में भी साथ में रहता है, और वही इंतकाल के वक्त भी साथ में रहता है, कब्र में भी साथ में रहता है, हशर में भी साथ में रहता है। अल्लाह की माइयत जो दिल वाले लोग हैं वो कहते हैं कि मेरा मौला मेरे दिल से अलग नहीं होता, हर वो काम जो मैं करता हूं तो पहले मौला को देख लेता हूं, पहचान लेता हूं, पूछ लेता हूं, तब वो काम करता हूं। इस रास्ते पे लोगों ने चलना छोड़ दिया, कहते हैं कि ये रास्ता बड़ा खुश्क है, इस रास्ते से अच्छा रास्ता तो कोई रास्ता है ही नहीं, इस रास्ते से तर रास्ता तो कोई अच्छा रास्ता कोई है ही नहीं। बंदा सो रहा है, मोटा सांप है बगल में लेटा हुआ है, रोजाना आके मोटा सांप लेट जाता है, लोगों ने देखा कि इतना बड़ा अजदहा है इस फकीर के, कहते हैं उसे सुकून मिलता है इस फकीर के बाजू में। एक दिन वो फकीर नहीं था, दूसरा आदमी लेटा हुआ था, तो वो सांप समझ नहीं सका, वो आके लेट गया, तो दूसरे लोगों ने उसे मार दिया। तो भाई क्यों मार दिया, वो तो रोजाना आके हमारे बगल में लेटता था। मालूम ये हुआ कि जब अल्लाह से दोस्ती होती है तो सारे लोग ताबेदार रहते हैं, कोई कुछ कर नहीं सकता इल्ला बिइज़्निल्लाह। आलम में पत्ते में हरकत नहीं होती इल्ला बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म के बगैर पत्ते में भी हरकत नहीं होती, बीमारी नहीं आती इल्ला बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म के बगैर कोई चीज नहीं आती, और शिफा भी नहीं इल्ला बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म के बगैर शिफा नहीं। दिल वाले लोग हर वक्त अल्लाह को देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, तजल्लियात का नुज़ूल होता रहता है। कहने हमने तो सुना था मरने के बाद जन्नत मिलेगी, हमको तो जन्नत दुनिया में है। क्यों? जन्नती लोग जब अल्लाह ताला को देखेंगे कहेंगे कि भाई सारी नेमतें एक तरफ, अल्लाह को देखना एक तरफ, जो लज्जत अल्लाह को देखने में है वो जन्नत में भी किसी चीज में नहीं। तो कहते हैं दुनिया में जो दिल वाले लोग हैं अल्लाह अल्लाह करते हैं ताकि दिल में सिर्फ अल्लाह ही की आवाज है, अल्लाह अल्लाह करते हैं सिर्फ इसलिए कि मेरे दिमाग में अल्लाह ही रहे, अल्लाह अल्लाह करते हैं इसलिए कि हमारे खून में अल्लाह ही रहे, हड्डी में अल्लाह के नाम का असर रहे, पूरे वजूद में अल्लाह के नाम का असर रहे। सालिक बस औकात देखता है कि मेरे गोश्त से अल्लाह की आवाज आ रही है, मेरी हड्डी से अल्लाह के नाम की आवाज आ रही है, मेरे वजूद से अल्लाह के नाम की आवाज आ रही, पूछो कैसी लज्जत लग रही है। तो सारी कहेगा कि जो लज्जत इस वक्त मुझे आता हो रही है दुनिया में किसी चीज में नहीं। गोश्त की लज्जत हमें मालूम है, बिरयानी की लज्जत हमें मालूम है, सारे गुनाह हमने चखे हैं, लेकिन क्या बात है, अल्लाह का नाम जब मेरे दिल में आता है, जब मेरे वजूद में आता है, तो वो अजब कैफ है, अजब सुरू। परेशानी बहुत रहती है, सुबह परेशानी शाम को परेशानी। कहते हैं कि इन परेशानियों का इलाज ये है कि हम अपनी जिंदगी से अलग हो जाएं। बहुत से लोग आते हैं कहते हैं तौबा तौबा, ये इसका इलाज नहीं है, इसका इलाज ये है कि अल्लाह ताला से ताल्लुक कायम कर लिया जाए। कहते हैं रास्ते खुलते नजर नहीं आते हैं, ये रास्ता खोलने वाला तो अल्लाह है, उससे हमने दुश्मनी मोल ले रखी, शिफा नसीब नहीं है, शिफा देने वाले से हमने ताल्लुक खत्म कर रखा है, तरक्की नहीं हो रही है,
जिससे तरक्की होनी है उससे हमारे ताल्लुकात नहीं है, हर तरफ दुश्मनी है। इसलिए अहले दिल कहते हैं अगर दिल में तमन्ना है कि इज्जत मिले, दिल में तमन्ना है कि रिज़्क मिले, दिल में तमन्ना है कि तरक्की ही तरक्की मिले, तो कहते हैं कि अल्लाह ताला से ताल्लुक कायम कर लो। ताल्लुक कायम कैसे होता है? अल्लाह ताला की मुखालफत न करे, कैसे भाई मुखालफ है? सारे गुनाह बंदे के सामने जो हैं, जब बंदा गुनाह करता है तो अल्लाह को तकलीफ होती, छोटा गुनाह है तो भी, बड़ा गुनाह तो भी। छोटा गुनाह बंदा करेगा तो तारीकी उसके दिल में आएगी, तारीकी उसके वजूद में आएगी, तारीकी उसके पूरे बदन में आएगी। बड़ा गुनाह करेगा तो जुल्मत और तारीकी उसके पूरे वजूद में आएगी। अरे भाई जुल्मत ही नहीं आएगी बल्कि लानत भी आएगी, अल्लाह का गजब भी आएगा। बताओ एक बंदा है, सुबह भी गुनाह, शाम को भी गुनाह, और ये गुनाह के जो आलात मोबाइल हैं, बंदा अपने हाथ में लिए हुए है, रात में भी गुनाह, हर तरफ गुनाह ही गुनाह। दिल में तमन्ना तो होती है कि अल्लाह ताला से ताल्लुक कायम हो जाए, भाई ताल्लुक कायम कब होगा? जब हर किस्म के गुनाहों को छोड़ दिया जाए और गुनाहों के रास्ते पे चलना छोड़ दिया जाए। और आलात लहवो लैब, ये वो आलात हैं जिनसे अल्लाह का गजब नाजिल होता है। बड़े बड़े नेक लोग मोबाइल की गंदगियों में डूब कर विलायत से अलग हो गए, कितने बड़े बड़े लोग अच्छे हालात थे लेकिन इन मोबाइल की गंदगियों में लग करके कहां से कहां पहुंच गए, खत्म हो गए। इसलिए भाई कहते हैं कि बंदे को डरते रहना चाहिए कि ये रास्ता अल्लाह के गजब की तरफ लेके जाता, हम इस रास्ते पे नहीं चलेंगे। ये बंदा वो है जो अल्लाह की मुखालफत करता है, इस बंदे के साथ हम नहीं बैठेंगे। ये वो डेरा है, ये वो अड्डा है जिस अड्डे पे बुरे लोग बैठते हैं, हम नहीं बैठेंगे। हम उन लोगों के साथ बैठेंगे जो अल्लाह ताला तक चलते हैं। हम उन डेरे पे बैठेंगे जहां पे अल्लाह का नाम लिया जाता है, अल्लाह की तारीफ की जाती है, अल्लाह का जिक्र किया जाता है, और लोग बैठ के रोते हैं अल्लाह की मोहब्बत में, हमें वहां बिठा दो। जब हम वहां बैठेंगे तो अल्लाह के नूर की बारिश होगी। अच्छे लोगों के साथ बैठेंगे तो अल्लाह का नूर हमारे दिल में आएगा। उस रास्ते पे चलेंगे जिस रास्ते पे चल के करोड़ों लोग वली बन गए, हम उस रास्ते पे चलेंगे, हमारा दिल बदल जाएगा। आज हर चीज पर मेहनत है लेकिन इस दिल पर मेहनत नहीं है, जिस दिल के बनने से आदमी सोना चांदी से ज्यादा कीमती हो जाता है। हर चीज पर मेहनत है, हालांकि मालूम नहीं है कि उसका नफा होगा कि नहीं नफा होगा, खुद भी लगे हुए हैं, औलाद भी लगी हुई है, लेकिन दिल के बनने पे कोई मुतवज्जे नहीं है। हजरत अकदस थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं दिल का बनाना फर्ज है, अपने नफ्स की इस्लाह फर्ज है। कितने लोग हैं इंजीनियर हैं, दिल पर मेहनत हुई वो अल्लाह के वली बन गए। कितने डॉक्टर लोग हैं जिन्होंने दिलों पर मेहनत की वो अल्लाह के वली बन गए। कितने ताजिर लोग हैं जिन्होंने दिलों पर मेहनत की वो अल्लाह के वली बन गए। एक साहब ने बताया साइकिल का पंचर का काम एक साहब करते थे, शाह वसीउल्लाह साहब इलाहाबाद रहते थे, उससे ताल्लुक हो गया, उन्होंने इजाजत व खिलाफत दे दी। साइकिल का पंचर बनाने वाला लखनऊ में हमने देखा, भीड़ लगी रहती थी इस्लाह कराने वालों की, अजब फैज था, कितने लोग उनसे मुताल्लिक हो गए थे। जो दिल पे मेहनत करता है तो उसके दिल में अल्लाह का नूर होता है, हर तरफ नूर इलाही अपना काम करता है। आज माशरे में गुनाह ही गुनाह है, कुफार के कुफर का असर है, फुसाक के फिस्क का असर है। आज पूरे मोहल्ले में एक सदा लगाओ
कि इस मोहल्ले में एक आदमी हमको ले ला के दे दो जो गुनाहों से बच रहा हो, 100% गुनाहों से बच रहा हो, उसके घर में शरई पर्दा हो, उसकी आंख मोबाइल की गंदगी से महफूज हो, उसकी जबान गुनाहों से महफूज हो, कानो दिल गुनाहों से महफूज हो, अच्छे अच्छे मोहल्ले में एक बंदा न मिलेगा इल्ला ये कि कोई जिक्र अस्कार कर रहा हो, तरीक पर मेहनत कर रहा हो, तो एक नहीं सैकड़ों मिल जाएंगे, एक नहीं पूरा पूरा घर मिल जाएगा। बहुत से लोग नमाजी हैं मस्जिदों में, लेकिन एक आदमी मिलना मुश्किल है जिसकी नजर पाक। पांच वक्त के नमाजी हाजी और उम्रे वाले बार बार उम्रा कर रहे हैं, उनसे पूछो तुम्हारी नजर का क्या हाल है, क्या शरई पर्दा तुम्हारे घर में है, तो वो कहेंगे आज तक तो नहीं, कब वक्त आएगा। इसीलिए कहते हैं सबसे बड़ा बाकमाल आदमी वो है पहली फुर्सत में हर किस्म के गुनाह से तौबा करे, सच्ची पक्की तौबा कर ले, इस रास्ते पे चलने की कोशिश करे, इस रास्ते पे चल के सैकड़ों नहीं हजारों नहीं लाखों करोड़ों अरबों लोग वली बन गए और कब्रों में आराम कर रहे हैं, नेमतें रूहानी उनको मुयस्सर है, अरबों इंसान की जिंदगी खत्म हो गई, लड़के भी काम नहीं देते हैं, औरतें काम नहीं देती हैं, रिश्वत की कमाई फिस्क और फजूर की जिंदगी आज कब्र में परेशान है, कोई मदद करने वाला नहीं। जिन्होंने दिल पर मेहनत की है कब्रों में लेटे हैं, 400 बरस हो गए, खानदान खत्म हो गए, शहर खत्म हो गए, इलाके खत्म हो गए, मगर जिससे दोस्ती लगाई थी अल्लाह ताला, उस अल्लाह ताला को मालूम है कि मेरे दोस्त की कब्र कहाँ पे है। सातवें आसमान के ऊपर से हर मिनट हर सेकंड अनवरात की बारिश उस कब्र पे हो रही है। कब्र के निशानात नहीं है, लेकिन अल्लाह को मालूम है कि मेरा दोस्त यहां पर लेटा हुआ। इसलिए वो जिंदगी जिस जिंदगी में नुकसान ही नुकसान है, उसके रास्ते को बदलना चाहिए और उस तरफ मुतवज्जे होना चाहिए कि 100% कामयाबी है, दुनिया में भी कामयाबी है। फकीर के नस्ल से जितने लोग हों दुआएं कबूल होती हैं, 7 पुश्त तक अगर वो दुआ कर दे, बाज लोग कहते हैं 11 पुश्त तक किसी की नेकी की वजह से अल्लाह उसे नेमतें अता फरमाते हैं। हमने देखा है बाज़े लोगों को खाना नसीब नहीं था मगर नेक बहुत थे, उनकी नेकी की वजह से जब इंतकाल हुआ तो औलाद को अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें दी, लोग सोचते रहे कि भाई पहले तो इतना मालो मता नहीं था, अब कैसे हो गया। क्या उनके वालिद की नेकी की बरकत है जो अल्लाह इस रास्ते से दे रहे। तो कहते हैं नेक बन जाओ, नेकी करते रहो, अपने नस्ल की फिक्र न करो, अल्लाह गैब से देगा। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के जब इंतकाल का वक्त करीब आया आंखों में आंसू आ गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुर्ब था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमुदार हो गए। कहा वलीउल्लाह क्या बात है आंख में आंसू है। कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लम मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं, मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि आपके बच्चे मेरे बच्चे हैं। 4 औलाद हुई, पूरे मुल्क को इल्म से हिकमत से दीन से भर दिया। इसलिए तौबा के कलमात पढ़ा दिए जाते हैं, बहुत से लोग सिलसिले में दाखिल भी होना चाहते हैं, पढ़ लें। पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره
وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. ان کلمات کے پڑھنے سے بندہ سلسلے میں داخل ہو جاتا ہے, چند چیزیں کر لی جائیں تو دل کی دنیا بدلتی ہے. پہلی چیز, قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام روزانہ کرنا چاہیے, آدھا پارہ ایک پارہ صرف. استغفار, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, صبح شام 100 مرتبہ پڑھنا چاہیے. درود پاک, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم, صبح شام 100 مرتبہ پڑھنا چاہیے. دل میں ہمیشہ اللہ کو یاد رکھیں اور ذکر اذکار کر لیا کریں. اس کا طریقہ یہ ہے کہ باوضو قبلے کی طرف منہ کر کے بیٹھیں, صرف سوچنا ہے کہ اللہ کا نور میرے دل میں آ رہا ہے, گندگی نکل رہی ہے, میرا دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے. 15 منٹ, 20 منٹ, آدھا گھنٹہ, گھنٹہ, جتنی دیر بیٹھیں گے اللہ کا نور, اللہ کی تجلی دل پہ آئے گی. 5 وقت کی نماز, فراق, چاش, توابین, تہجد کا اہتمام, گناہوں کو چھوڑ دینا ہے, خاص طور پہ اپنی نظر کی حفاظت, زبان کی حفاظت, کام کی حفاظت. اس طرح محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے. ذکر اذکار کرنے سے پہلے ختم خواجگان سلسلے کا ایک ذکر ہے, اسے کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں متوجہ ہوتی ہیں, تجلیات کا نزول بھی ہوتا ہے. میں مختصر طور پہ پڑھوں گا, پیچھے پیچھے آپ حضرات پڑھتے رہیں, دوہرا لیں. بسم اللہ, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل, حسبنا الله ونعم الوكيل, حسبنا الله ونعم الوكيل, حسبنا الله ونعم الوكيل, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك. يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي, يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي, يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي, يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم. يا باقي أنت الباقي, يا باقي أنت الباقي, يا باقي أنت الباقي, يا باقي أنت الباقي, يا باقي أنت الباقي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. لا حول ولا قوة إلا بالله, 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا والله ذو فضل على المؤمنين والله ذو فضل على المؤمنين والله ذو فضل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا إنا لله وإنا إليه إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد الله ولي الذين آمنوا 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والله ولي المؤمنين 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 والله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ختم خواجگان مختصر طور پہ مکمل ہو گیا ہے اس کے بعد ذکر کریں گے آپ حضرات آنکھ بند کر لیں زبان تالو سے لگا لیں دنیا مافیا سے ہٹ کٹ کے اپنے دلوں کی طرف متوجہ ہو جائیں تصور کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے دل میں سما رہی ظلم سیاہی چھٹ رہی ہے شکریہ کے طور پر دل کرا اللہ اللہ آپ حضرات بیٹھے رہیں آنکھ بند کر کے صرف سوچنا یہی کہ میرے دل سے اللہ کا نام نکل رہا ہے میں اسے سن رہا ہوں اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ سبحان ربی الوہاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد کریم آقا ہمارے گناہوں کو معاف فرما برائیوں سے حفاظت فرما قسم کی گندگیوں کو دور فرما دلوں کی ظلمتوں کو دور فرما دلوں کی سختیوں کو دور فرما دلوں کو منور فرما روشن فرما دلوں کی دنیا کو آباد فرما ہماری نگاہوں کو پاک دلوں کو صاف فرما سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما انگ انگ سے ذکر جاری فرما روئیں روئیں سے ذکر جاری فرما
हड्डी हड्डी बूटी बूटी में अपनी मोहब्बत पैदा हो, नफ्स और शैतान के मकर फरेब से हमारी हिफाजत फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, खताओं से दरगुजर फरमा, हमारे आयबों की पर्दपोशी फरमा। ए करीम आका, जिनके दिल में आप रहते हैं वो बाकमाल होते हैं, करीम आका जिनके दिल में आप नहीं होते हैं उनके दिल में गंदगी होती है, जुल्मत होती है, फिस्क व फुसूक फजूर होता है। ए करीम आका, जुल्मत होती है, लानत के आथार होते हैं, गज़ब के आथार होते हैं, वो बंदा कैसे सुकून में जिंदगी गुजारेगा, चाहे मालो मता के अतबार से कितना ही बड़ा क्यों न हो, लेकिन जिसके दिल में आप न हो उसे कभी सुकून मुयस्सर नहीं हो सकता। ए करीम आका, असली लोग तो वही होते हैं जिनके दिल में आप होते हैं। करीम आका, लोगों ने हर लाइन पे मेहनत करनी शुरू कर दी लेकिन इस रास्ते को भूल गए, इस अहम रास्ते को छोड़ दिया। करीम आका, पहले के लोग तन पे कपड़ा नहीं होता था पूरे तौर पे। ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के बाज़े खुलफ़ा राजस्थान में थे, मियाँ बीवी के दरमियान सिर्फ एक जोड़ा कपड़ा रहता था, एक बीघा जमीन थी उसी को काश्त करके खाते थे। करीम आका, जमाल और जलाल का ये आलम था कि किसी को देख लेते तो वो कलमा पढ़ने लगता था। ए करीम आका, ये दिल वाले लोग थे, बुलंद लोग थे, अहवाल वाले लोग थे। ए करीम आका, दुनिया जुल्मत की जगह है, दिल में दुनिया की मोहब्बत होती है तो वो दिल भी जुल्मत वाली चीज़ हो जाती है, गंदगी की चीज़ हो जाती है। ए करीम आका, दिल खराब करने के एक दो नहीं सैकड़ों चीज़ें मौजूद हैं, बंदा सड़क पे चलता है दिल खराब होता है, बंदा अपने जिगरी दोस्तों से मिलता है दिल खराब होता है, बंदा पर्दा नहीं करता है दिल खराब होता है, करीम आका ज्यादा बातें लायानी करता है दिल खराब होता है, आपका जब नाम लिया जाता है तो दिल बनता है। ए करीम आका, पहले के लोग ईशा की नमाज के बाद बैठते थे और फजर तक आपके नाम की जरबें लगाते थे, ए करीम आका देखने में सूखे थे लेकिन वो एक अजब ताकत के लोग थे। ए करीम आका, बड़े बड़े पहलवान उनको पीछा नहीं करते पीठ नहीं लगा सकते थे, ए करीम आका उनके बदन में आपके नाम की तासीर थी, कुव्वत थी, ताकत थी। ए करीम आका, अजब अहवाल के लोग थे। अब इस जमाने में वो सिलसिले खत्म हो गए, जिक्र अज़कार वाले लोग खत्म हो गए, बात करने वाले लोग पैदा हो गए। करीम आका, अमल से होता है, गुफ्तगू से क्या होता है। ए करीम आका, हमें अमल की कुव्वत दे दीजिए, अमल की तासीर दे दीजिए। ए करीम आका, हम दो चार मिनट दुआ करते हैं, दिल तंग होने लगता है। आज ही मैं मगरिब की नमाज के बाद अवाबीन के बाद बैठा हुआ था मस्जिद में, एक अरब को देखा, फर्ज नमाज के बाद उसने सजदे में जो दुआ अरबी में करनी शुरू की बार बार, मैंने कहा ये देखो अरब हैं, तो अल्लाह का नाम लेने में अजब पूरी पूरी रात बैठ के लेते रहते हैं। ऐ करीम आका, हम मस्जिद के अंदर या आमाल खैर से दिल में तंगी होने लगती है इस वास्ते कि हमारे दिल में अल्लाह नहीं है। ऐ करीम आका, सच्ची पक्की तोबा की तौफीक अता फरमा दीजिए। करीम आका, विलायत अगर मेहनत बंदा करे तो विलायत नसीब हो जाती है, बंदा मुजाहिदा करे तो तकवा नसीब हो जाता है। ए करीम आका, बड़े बड़े पापी, बड़े बड़े मुजरिम, बड़े बड़े शराबी, बड़े बड़े डाकू रहजन, ए करीम आका उनको तौफीक मिल गई, वो वक्त के वली हो गए। ए करीम आका, जिस पे आपकी नजर पड़ जाए वो वली हो जाता है। ए करीम आका, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। ए करीम आका, हमारे दामन तो खाली हैं, हमारा दिल भी खाली है। ए करीम आका, बिला इस्तेहकाक के अगर भी अगर आप किसी पे नजर डाल दें तो उसका काम बन जाता है। ए करीम आका, आप पूरे आलम को वली बना दें, आपका कुछ न बिगड़ेगा। करीम आका, हम हाथ फैलाए बैठे हुए, नेक लोग बैठे हुए हैं। ए करीम आका, अपनी रहमतें नाजिल फरमा दीजिए, बरकतें नाजिल फरमा दीजिए, जिसके मुकद्दर में विलायत आपने लिख दिया है वो वहां तक पहुंचेगा।
اے کریم آقا ہم سے ذکر اذکار کی توفیق لے لیجئے, تقوی عطا فرما دیجئے, اپنی محبت دے دیجئے, قرب کے راستے کو آسان فرما دیجئے. اے کریم آقا مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کا یہ سلسلہ ہے, مجددیہ سلسلہ ہے, ہمارے حضرت فرماتے ہیں بڑا طاقتور سلسلہ ہے, کوئی اس سلسلے میں قدم رکھتا ہے آگے ترقی ہو جاتی ہے. اے کریم آقا یہ وہ سلسلہ ہے کہ اورنگزیب رحمت اللہ علیہ اس سلسلے میں داخل تھے, وقت کے اتنے بڑے بادشاہ, تہجد کی نماز میں ہمیں لوگوں نے دکھایا کہ اس جگہ پر وہ 6 رکعت 6 پارہ قرآن پاک تہجد کی نماز میں پڑھتے تھے. بڑھاپے کی حالت تھی, 6 پارہ تہجد کی نماز میں تلاوت کرتے تھے. کریم آقا پورے ملک کے بادشاہ تھے. اے کریم آقا چاشت کی نماز پڑھ کے لیٹے اور فوت ہوئے. یہ وہ سلاطین تھے, سلسلے میں داخل تھے. خواجہ معصوم رحمت اللہ علیہ کا سلسلہ تھا. اے کریم آقا وہی سلسلہ ہمارے سامنے بھی ہے, ہم بھی اسی سلسلے کا ذکر اذکار کر رہے ہیں. کریم آقا ہمیں نسبت دے دیجئے, ہمیں ولایت دے دیجئے, ہمیں محبت دے دیجئے, ہمیں بھی دے دیجئے, ہماری اولاد کو بھی دے دیجئے, ہماری بچیوں کو دے دیجئے, ہماری بیویوں کو دے دیجئے, ہمارے احباب کو دے دیجئے, زملاء اصحاب کو دے دیجئے, سارے متعلقین کو دے دیجئے. کریم آقا جتنے لوگ مجلس میں سماعت کر رہے ہیں بے حد قبول فرما لیجئے, ان کے دلوں کا زنگ دور کر دیجئے, قساوت دور کر دیجئے. اے کریم آقا اپنے نام کی لذت دے دیجئے. اے کریم آقا آپ کے نام کی لذت انہیں بار بار متوجہ کرے. کریم آقا دنیا کے کاموں میں لگے رہیں لیکن آپ کے نام کی لذت ان کو بار بار متوجہ کرے کہ مجلس کر لیں, مراقبہ کر لیں, ذکر کر لیں, وقوف قلبی کر لیں. اے کریم آقا اپنی محبت دے دیجئے, اپنی محبت کی چاشنی دے دیجئے کہ بندے کے اندر سکون پیدا نہ ہو جب تک کہ آپ کی محبت کی چیزیں اپنے دل میں محسوس نہ کرے. اے کریم آقا ہر خیر عطا فرما دیجیے, ہر شر سے فاؤ. کریم آقا جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے, یا ان کا ہم پر حق ہے, یا ہم سے اچھی امید رکھتے ہیں, ان کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما, جو بیمار ہیں شفا عطا فرما, غلط طور پہ مقدمات میں محفوظ بری فرما دیجیے, جو جن پریشانیوں میں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیجیے, جن گھروں میں بڑے بچے بچیاں بلا نکاح کے ہیں اچھے آسان رشتے نازل فرما دیجیے, جو بے اولاد ہونے صاحب اولاد بنا دیجیے, جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیجیے. اے کریم آقا ہم سب کو دیندار بنا دیجیے, تہجد گزار بنا دیجیے, اشراق چاشت اوابین کی توفیق عطا فرما دیجیے, قرآن پاک کی تلاوت کی توفیق عطا فرما دیجیے. کریم آقا ذکر اذکار مراقبے کی توفیق عطا فرما دیجیے. اے کریم آقا باطن پہ محنت کا جذبہ دے دیجیے, توفیق عطا فرما دیجیے. کریم آقا ہمارے شیخ ہمارے مرشد حضرت پیر ذوالفقار نقشبندی دامت برکاتہم کو بے حد قبول فرما لیجیے, حضرت کو شفا عطا فرما دیجیے, صحت عطا فرما دیجیے, حضرت کے اصول و فروع کو, اولاد کو, احفاد کو, بنات کو, خلفاء منتصبین محبین سب کو قبول فرما لیجیے. اے کریم آقا حضرت کے فیض کو عام و تام فرما دیجیے, حضرت جس بیماری میں ہیں اپنی رحمت سے اس بیماری کو ختم فرما دیجیے, حضرت کو شفا دے دیجیے, حضرت کے اسفار کو آسان فرما دیجیے. اے کریم آقا اپنے خیر برکت نازل فرما دیجیے, ہماری دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک.